Dear kids, greetings to everyone. I hope you all are safe and well at your home. I welcome you all in today's English class. Dear kids, today we will going to start a new concept, and as you can see, the name of new concept is, or the topic is, one and many. Dear kids, as you can easily understand this from the picture, what do you mean by one and what do you mean by many? Ek kya hota hai aur many means more than one. Okay, in the picture beta, you can see the first teddy is holding a balloon. Usne jo hai ek balloon apne हैंड में होल्ड किया हुआ, एंड द सेकेंड टैडी इज होल्डिंग मोर देन वन बलून. यस, सो दिस इज द न्यू कंसेप्ट. डियर किड्स, दैट यू कैन सी इन द पिक्चर दैट इट इज रिटन वन एंड मैनी. ओके, वन मीन्स आई टोल्ड यू वन, एंड मैनी मीन्स मोर देन वन. And we call one as singular and many as plural. It means one or singular meaning ka meaning beta ek hi same hota hai. One or singular means only one. Many or plural means more than one. It may be three, it may be four. You can see the example of flower here. Here one flower is there and there. It is one flower means it is singular one flower. There more than one flower is there. It means many, or you can say the plural, and the plural is flowers. Dear kids, you can see that it is written here that singular and plural nouns. Singular means only one person. Singular में क्या क्या आएगा बेटा आपका, कोई भी one person. कोई भी वन थिंग आपकी, और कोई भी वन प्लेस. और प्लूरल में आपका आएगा मोर देन वन पर्सन, एक से ज़्यादा पर्सन, एक से ज़्यादा प्लेस के नेम, और एक से ज़्यादा थिंग के नेम. बेटा, डियर किड्स, नाउ लेट अस टेक फ्यू एग्जांपल्स. बेटा, एज यू कैन सी डेट इट इज रिटन वन, वन मीन्स वन टॉय इज देयर. सिर्फ एक टॉय है ना वहाँ पे फर्स्ट पिक्चर में. इन द सेकेंड पिक्चर बेटा यू कैन सी मैनी, मैनी मीन्स मोर देन वन. सो यू कैन सी मोर देन वन टॉयज, डेट इज वन टू थ्री, थ्री टॉयज आर देयर. सो टॉय टॉयज. डियर किड्स, नाउ लेट अस टेक सेकेंड एग्जाम्पल. एंड एज यू कैन सी डेट वॉटर इज देयर, boat is there, yes, fish is there, clouds are there in the picture. So from this picture I will explain the concept of one and many. Okay, aap kya dekh sakte hain, boat is there, a big boat, badi boat hai na, to boat means one, ek boat hai. And there you can see in the water that boats means bahut sari boats hain pani mein, hai na. So boats. Now beta, you can see one more example. Two examples are in front of you. First one is cap, second is aunt. So one is written one and many. Yes, cap means one cap, and many means more than one cap. Caps. Okay, and you can see that there are three caps. Ek se zyada cap hui na, three caps hai wahan pe. For second example is there beta aunt. Aunt means chitti. Here one aunt is there, ek aunt hai usme. In the next picture you can see aunts. Aunts means ek se zyada aunts, more than one aunts. It means in the picture two aunts are there. So aunts. Now children, I will tell you how we can convert the singular noun into plural noun. हम जो हैं बेटा सिंगुलर नाउन को प्लूरल नाउन में कैसे कन्वर्ट करेंगे. ओके, इट इज़ रिटन हेयर एडिंग एस. इट मीन्स अगर हम जो है सिंगुलर नाउन के एंड में
अगर हम एस ऐड कर देते हैं तो वो क्या बन जाता है, प्लूरल। बेटा एज यू कैन सी, सी यू पी कप, कप इज देयर, प्लूरल नाउन इज सी यू पी एस कप्स, मोर देन वन कप। सो हमने क्या किया, कप की स्पेलिंग लिखी और उसको एस ऐड कर दिया, इट बिकम कप्स। चिल्ड्रन नाउ लेट अस डू अ स्मॉल असाइनमेंट, ओके, लुक एंड लर्न वन एंड मैनी कंसेप्ट। बेटा यहाँ पे क्या है, वन पेन, वन पेन मीन्स एक पेन, एंड टू पेन्स मीन्स मोर देन वन पेन्स, टू पेन्स हो गया। सो आपने क्या किया, पेन और लास्ट में एस ऐड कर दिया, इट बिकम पेन्स। सो वी ऐड एस एट द एंड टू नेम मोर देन वन थिंग, आई टोल्ड यू, है ना, वही किया मैम ने, पेन पेन्स, पेन की स्पेलिंग लिख दिया एज इट इज़, मैंने कॉपी किया और उस पर एस ऐड कर दिया। तो पेन जब वन है तो वन, पेन्स मैनी मीन्स पेन्स, पी ई एन एस, पेन्स। सेकेंड एग्जाम्पल इज वन हट, एक आपको झोपड़ी दिखाई दे रही है और ने उसके सामने ही आपको क्या दिख रहा है बेटा, टू हट्स, मतलब मोर देन वन हट्स, है ना। तो टू हट्स, एच यू टी हट, एच यू टी एस हट्स। नेक्स्ट इज वन बॉल, एक बॉल है यहाँ पे और यहाँ नेक्स्ट पिक में क्या है, फाइव बॉल्स, यू कैन सी ना, मोर देन वन, तो फाइव बॉल्स है वहाँ पे, बी ए एल बॉल, बी ए डब्ल एल एस बॉल्स। नेक्स्ट इज वन एग, इन द पिक्चर एक एग है और उसके सामने है थ्री एग्स, तो ये क्या हो गया, ये सिंगुलर हो गया एग और प्लूरल हो गया एग्स, ई डबल जी एस एग्स। नेक्स्ट इज वन फार्मर, फार्मर कौन होता है, जो फार्म में काम करता है, जो खेत में काम करता है, तो यहाँ पे आप बेटा वन फार्मर को देख सकते हो, इन वन फार्मर एंड दे आर थ्री फार्मर्स, है ना, वन टू थ्री, थ्री फार्मर्स है ना वहाँ पे। सो एफ ए आर एम ई आर फार्मर, एफ ए आर एम ई आर एस, एस ऐड किया हमने फार्मर्स। नेक्स्ट इज वन ट्री, एक ट्री है, देन थ्री ट्रीज, मोर देन वन ट्री, थ्री ट्रीज हैं, टी आर डबल ई ट्री, टी आर डबल ई एस ट्रीज। नाउ आफ्टर दिस बेटा आई विल शो यू अ वीडियो एंड यू हैव टू लिसन केयरफुली।